इस बॉस को महसूस करते हुए आगे बढ़ रहा हूँ, लेकिन ऐसी जगह पर दिन और रात के तापमान में बदलाव के कारण काफी मुश्किल होगी। मतलब ऐसे डंजन में भी रात होगी? सनसेट से पहले ज्यादा से ज्यादा दूरी तय करनी होगी। हमें जल्द से जल्द आगे बढ़ना होगा। यकीन नहीं होता कि इस वक्त हम एक डंजन में हैं। बाप रे, बहुत ठंड है। कम से कम ये ठंड उस कड़कती ठंड से बेहतर है जो मेरे बैरियर के बाहर पड़ी है। तुम सच कह रहे हो क्या? लगता है अब फिर से मदद लेनी होगी मेरी ऑनलाइन ग्रोसरी की। ये भी। इसके साथ हमें कुछ ऐसा खाना चाहिए जिससे हमें गर्मी मिले। मैं बस कहने वाला था कि खाने के लिए कुछ चाहिए। चलो अब शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सोया सॉस, मिरिन, सॉल्ट, सूप स्टॉक ग्रेन्यूल्स, मशरूम्स और मीट के छोटे पीसेस को पानी से भरे हुए क्ले के पॉट में डालकर अच्छे से उबालना है। उबलना शुरू होने के बाद थोड़ा उदौन डालकर फिर से इसे ढक देना है। ओह, ये तो काफी बढ़िया दिख रहा है। क्या? उसके बाद डालो थोड़ा फिश केक, ग्रीन अनियंस और प्री मेड श्रिम्प टेम्पुरा। फिर एक अंडा डालकर थोड़ी देर और पकने देना है। इतनी ठंडी है। ये खाते ही तुरंत गर्मी आ जाएगी, देखना। चलो, ये बन गया। ये है रॉक बर्ड नाबियाकी उदोन। इसे तो किसी ओकेजन पर भी खा सकते हैं। अब जाके गर्मी आई। ये कितना स्मूथ और यमी है। सूप में डूबा ये टेम्पुरा कितना टेस्टी लग रहा है। वाह। उदौन ने भी सूप को सोख लिया है। गर्मी आ गई। वाह। अच्छा ठीक है। मुझे महसूस हो रहा है कि हमारी मंजिल अब दूर नहीं। आखिरकार हम बॉस के नजदीक पहुंच चुके हैं। फिर हमें अपनी एनर्जी ज्यादा से ज्यादा बचानी होगी। ठंड बढ़े उससे पहले हमें सोना होगा। तो चलो सोने के लिए बेडिंग लगाते हैं। ये बेडिंग लगाती है। क्या ये इस फ्लोर का एंड है? लग तो रहा है। वो देखो,